हेलो दोस्तों, सभी किसान भाइयों को नमस्कार। आप सभी को स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल ऐसे गोट फार्म में। आज हम लोग बात करेंगे कि बकरी को सर्दी जुकाम हो जाए तो उसका देसी इलाज कैसे करें और कौन सी औषधि कितना ग्राम देना है, इस पर हम लोग बात करेंगे। इसलिए वीडियो पूरा देखिएगा तब समझ में आएगा। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा के ऑल पे प्रेस कर दीजिए। इससे यह होगा कि हमारी नई वीडियो का अपडेट आपको मिलते रहेगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये देखिए, हम करीब 10 ग्राम लहसुन है और 10 ग्राम करीब एक कच्चा हल्दी है और सोंठ है। सोंठ हम उसको बोलते हैं, जो अदरक जो सूख जाता है ना, उसको सोंठ बोलते हैं। सोंठ लिए हैं और ये 10 ग्राम करीब गोलकी है, जिसे हम काला मिर्च भी कहते हैं। अब हम लोग इसको मिक्स कर लेते हैं, वीडियो में बने रहिएगा। मिक्स करने के बाद इसमें हम करीब 50 ग्राम गुड़ दे करके अब इसको मिक्स कर देंगे। ये देखिए, अच्छी तरीके से मिक्स हो गया। अब इसको हम निकाल लेते हैं। ये देखिए, आप लोग को भी अगर बकरी को खांसी जुकाम हो जाए इस तरीके से देसी दवा बना करके, इसी तरीका का जानकारी हमारे चैनल पे मिलते रहता है।